क्या प्रॉब्लम है आपको? प्रॉब्लम है, नेक में पेन हो रहा है। कितने दिनों से? 2 मंथ कंप्लीट हो गया। यूट्यूब में देखा वीडियो, वहीं से। कहाँ से आई हैं आप? रामा सुपा से। तो सिर्फ नेक का प्रॉब्लम है ना और कुछ नेक है? का प्रॉब्लम है और ये शोल्डर का इधर पेन से, यहाँ से मतलब स्टार्ट है पेन और ये यहाँ तक, ये पैर तक पेन है। वन साइड? हाँ, वन साइड, सिर्फ राइट साइड। ओके। पहले तो इतना नहीं होता था, पर अभी 2-3 दिन हो गया। पहले सिर्फ रात को सोने के टाइम होता था, अभी तो दिन में भी पता चलता है यहाँ पे पेन है और यहाँ पे पेन है और इधर में, मतलब ऐसा लगता है बॉडी एक साइड हो रहा है। ठीक है। हाँ, अभी भी हो रहा है, इधर में महसूस हो रहा है, जैसे उधर दिखाया था, अभी यहाँ में पेन हो रहा है अभी। आप मेरे पास आई है, मैं देखता हूँ। काफ़ी स्टिफ है आपका गला। हाँ। आपको नहीं उठाना है, मैं उठाऊंगा, ठीक है? अभी देखिए, अभी थोड़ा ढीला ढीला हो गया। लंबा सांस लीजिए, छोड़ लीजिए, लंबा सांस लीजिए। फिर फील हुआ? फील हुआ? आपका हिप उठा हुआ है, ठीक है? आपका कमर में प्रॉब्लम है। ग्लूकोजामाइन खाना है आप दोनों को। आपका दर्द कमा कि नहीं? बस थोड़ा दर्द दुखेगा। पहली बार ले रहे हैं ना आप लोग? 3 दिन कंटिन्यू लीजिए ना, फिर सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। का पहला गिरना है? हाँ, गिर जाना है, ठीक है? हाँ। पैर एक साथ रहेगा। लंबा सांस लिए। लंबा सांस छोड़िए। तो मैडम, आफ्टर द ट्रीटमेंट कैसा फील हो रहा है आपको? अभी बहुत रिलैक्स हो रहा है इधर गर्दन में? गर्दन में अभी थोड़ा दर्द होगा शायद। हाँ, थोड़ा थोड़ा है, पर पहले से थोड़ा बहुत ज़्यादा कम हुआ। और पीठ का? पीठ का तो पता नहीं, अभी पता नहीं चल रहा पीठ का तो, पर यहाँ का ऐसे करके देखिए आप। हाँ, दर्द उठा के देखिए आप। नहीं है दर्द। पीठ का क्योंकि सारा एडजस्टमेंट हुआ आपका। थोरेसिक लंबर दोनों मैंने किया, सर्वाइकल भी किया,
सिर्फ सर्वाइकल में कुछ आपका बचा हुआ है, तो वो आपका नेक्स्ट सेटिंग में होगा। अभी 100 में बोलो तो 50% हो गया है। 50%, राइट।